Morning, all of you. Good morning, all of you. Good morning. Good morning, all of you. Good morning, ma'am. Good morning, Vita. Good morning. So, let's... Good morning, ma'am. Good morning. So, today we will do the revision for structure of an atom. I have prepared certain set of the questions for the structure of atom. This is a big chapter, so a little bit more revision. So, I will continue in the next class also. Okay. And how much you can do practice of this chapter, that much is my better. Okay. And this much less attendance is there in class 9th. Only 7. Okay. I can see everything. Okay. So today we are planning to do the revision of structure of atom. And if you want this slide, which I have prepared for revision, I will upload it on the anyhow, the YouTube, the recorded video will be uploaded. Okay. Are you able to see the screen? Is the screen visible to you all? I'm talking to you, children. Yes, ma'am. Yes, the screen is visible to you, na? So, I have written the answer, but I have hidden it. Okay, so all the answers will be visible to you, but first I will ask the questions to you. Okay, Divya, no, what happened? Gaurav? Yes, ma'am. Answer me the first question. Which subatomic particle? Beta, aaj ka main interactive lungi, aapko agar nahi aata hai, koi baat nahi, main aap अपन समझ के कर लेंगे. तो आपको जो समझ में आ रहा है वो आप मेरे को आंसर बताओ. ओके, विच सब एटॉमिक पार्टिकल एब्सेंट इन ऑर्डिनरी हाइड्रोजन एटम. हाइड्रोजन एटम में ऐसा कौन सा पार्टिकल है जो एब्सेंट रहता है? इसमें पार्टिकल कौन कौन से हैं? इसमें एटम के अंदर कौन कौन से पार्टिकल होते हैं? मॉलिक्यूल वगैरह रहते हैं. एटम के अंदर रहता है मॉलिक्यूल? नो मैम, मॉलिक्यूल नहीं रहता. नहीं याद आ रहा. माय गुडनेस. ओके प्रियांश, यस टेल मी. प्रियांश टेल मी. मैम न्यूट्रॉन. करेक्ट. एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, है कि नहीं? हाइड्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन भी है और प्रोटॉन भी है, बट देयर इज व्हाट? नो. हु इज डूइंग दिस एनोटेशन वर्क? देयर इज नो न्यूट्रॉन. ओके, इज इट क्लियर? स्टॉप दिस एनोटेशन वर्क. Next, is it possible for an atom of an element to have one proton and no neutron? Okay. What will be the name of the element? Divya? Now, can you answer me? No. Bhavik? Yes. Bhavik, answer me the second question, beta. Is it possible for an atom? Yes, huh? Second question. Yes, ma'am. Hydrogen. Correct. Good. Okay. Next, what do you understand by ground state of an atom? This will be answered by Labdi. Labdi. No. Miti. What is this type of revision? What you are planning to give to me? Yes, ma'am. Miti, yeah, beta, tell me what is the meaning of a ground state on a fan atom? Are you able to see the question or not? No, ma'am. You are not able to see the question? Screen is not visible to you? No, ma'am. Yes, ma'am. Huh?
Ma'am, screen is visible to other people. Okay, no issues. Mridul? Mridul? Class 8 children, 7 children are much better. They are at least telling wrong or right. They are at least telling you people, open your mouth, tell me I am giving you punishment or what? At least tell. Agar galat hoga to rectify karenge na. Participate in the revision. At least do that. How I will get to know that what problem you are having? Manvi? Koshish to karo bhai. No, किसी को भी बोले तो कोई रिप्लाई नहीं. मौली, मौली, आई एम टॉकिंग टू यू. नो, सी कृषिका. यस मैम. टेल मी द आंसर क्वेश्चन नंबर 3. इलेक्ट्रॉन ग्राउंड स्टेट ऑफ एटम क्या होता है बेटा? इलेक्ट्रॉन होता है. नहीं आता तो कोई बात नहीं, मैं समझा. ग्राउंड नो ना. एटम में आपका हम लोग हायर एनर्जी लेवल ये सब बोस मॉडल में पढ़े कि ग्राउंड स्टेट क्या होता है. जब आपका जो आपने पढ़े ना एनर्जी लेवल्स पढ़े ना बोस मॉडल में, उसमें आप पढ़े हो कि एनर्जी जैसे हम लोअर से हायर में जाते हैं, ठीक है, जैसे के से लेके एल एम एन. तो जैसे जैसे हम के से जाते हैं एल की तरफ एनर्जी बढ़ जाती है, एल से एम में जाएंगे तो और एनर्जी बढ़ जाएगी, एम से एन में जाएंगे तो और एनर्जी बढ़ जाएगी. तो ये जो किसी भी एटम का जो लोएस्ट एनर्जी लेवल होता है उसको हम क्या बोलते हैं? ग्राउंड स्टेट बोलते हैं. ठीक है, द स्टेट ऑफ एन एटम वेयर ऑल द इलेक्ट्रॉन्स इन द एटम आर इन द लोएस्ट एनर्जी लेवल इज कॉल्ड एज ग्राउंड स्टेट. ठीक है, क्लियर है. नेक्स्ट, what is the correct representation of an element which contains 15 electron and 16 neutrons? 15 electron and 16 neutrons. Harit. Yes ma'am. Tell me the next one beta. Ma'am, phosphorus. 15, yeah. What can be the how you will represent, can you tell me? Means ma'am. कैसे सिंबल क्या फॉस्फोरस कैसे सिंबलाइज? हाँ यस मैम. फॉस्फोरस का सिंबल टेलिंग मैम P1531. यस P1531. तो यहाँ पे जो है यहाँ पे x लिखा गया क्योंकि यहाँ पे एलिमेंट x करके पूछा है इसलिए यहाँ पे p नहीं बताया गया. लेकिन 15 जो एटॉमिक नंबर नीचे आएगा और मास नंबर जो है वो ऊपर की ओर जाएगा. दिस इज हाउ यू आर राइटिंग द सिंबल ऑफ एन एलिमेंट. मैंने यहाँ फॉस्फोरस का पूछा है, हो सकता है ऑक्सीजन आ जाए, नाइट्रोजन आ जाए. ओके, नेक्स्ट, व्हाट विल बी द वैलेंसी ऑफ एन एटम इफ इट कंटेन्स 3 प्रोटॉन्स एंड 4 न्यूट्रॉन्स? दिस विल बी आंसर्ड बाई राघव. राघव? यस मैम. हाँ टेल बेटा. क्वेश्चन नंबर 5. Ma'am, can you explain once? Okay, Krishika. What will be the valency? अगर एक एटम के पास 3 प्रोटॉन और 4 न्यूट्रॉन है, ओके, अगर एक एटम के पास उसके कितने प्रोटॉन है? 3 प्रोटॉन है और 4 न्यूट्रॉन है, तो उस एटम की वैलेंसी क्या होगी? Yes, Krish, your answer is correct, Vita. Krishika, your answer is correct. Priyansh, no, your answer is not the correct, Vita. देखो, अगर प्रोटॉन उसके पास 3 है तो मतलब नंबर ऑफ प्रोटॉन, किसी भी एटम में प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं? इक्वल होते हैं. 3 प्रोटॉन है यानी 3 इलेक्ट्रॉन हुए. तो जब आप इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट करोगे तो वो क्या होगा? तो अगर इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट करोगे तो क्या से आएगा? इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट करोगे तो कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा? 2-1 है कि नहीं? देखो, आप इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट करोगे तो क्या हो जाएगा? कॉन्फ़िगरेशन आपका 2-1. इज इन दैट
टू वन हो जाएगा. तो टू वन में अगर अब हम करेंगे तो ये टू वन में है, तो इसका आउटर मोस्ट शेल में कितने हैं, वन इलेक्ट्रॉन है, तो जाहिर सी बात है इसकी वैलेंसी क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी, है कि नहीं. इज इन दैट तीन प्रोटॉन है तो मतलब इलेक्ट्रॉन भी कितने होंगे, तीन होंगे. और जब आप तीन इलेक्ट्रॉन्स को आप शेल्स में रखना चालू करोगे, पहले शेल में आपने टू रखा और बच गया कितना, एक, तो उसको आप सेकंड शेल में रख दोगे तो क्या हो जाएगा, कॉन्फिगरेशन टू वन, तो वैलेंसी क्या हो जाएगी, वन. इज इट क्लियर? वैलेंसी ऑफ द एटम विल बी वन. इसके लिए आपको जो मैंने वैलेंसी वाला लिखवाया था पढ़ाते समय वो याद रखना जरूरी है. अगर उसको याद नहीं रखोगे तो हाउ यू विल डू द नेक्स्ट थिंग. ओके, and I am just telling, and you people are not at all cooperative. Which of the following are the pairs of isotopes? इसमें से जो ऊपर जो example दिया गया है उसमें isotope का pair कौन सा है? शीतल. शीतल. Yes, ma'am. Can you tell me the which is the pair of isotope here among these two? These are the two pair, A and B. Ma'am, don't know. What are isotope? First, tell me. You know the definition of isotope? Ma'am, don't remember. Didn't remember. Isotopes are the atoms which are atoms of same element having same atomic number, different atomic mass. So, आप बता सकते हो? किसी भी एलिमेंट के वो एटम जिनका एटॉमिक नंबर सेम है लेकिन मास नंबर अलग है. नाउ कैन यू टेल मी? मैम, ऑप्शन ए. करेक्ट, गॉट इट. नाउ आइसोटोप. नाउ नेक्स्ट इज आउट, दिस इज द आंसर. ओके, नेक्स्ट इज आउट ऑफ एलिमेंट विच इज केमिकली मोर रिएक्टिंग एंड व्हाई. आपको एक एलिमेंट दिया गया है, ये दो एलिमेंट्स दिए गए हैं. ओके, और ये पूछ रहा है. ओके, इसका एटॉमिक नंबर 17 है, इसका एटॉमिक नंबर 18 है, इसका मास नंबर 34 है और इसका मास नंबर 40 है. और आपसे पूछ रहा है विच इज केमिकली मोर रिएक्टिव एंड व्हाई. गौरव, गॉट इट गौरव. ऋषभ, ऋषभ कैन यू रिप्लाई? नो. राज मैम, 40/18. 40/18. Can you tell me why? Hello? Can you tell me why? The correct answer is this one. 17/34. अगर configuration बनाओगे, देखो यहाँ पे आपसे पूछा है रिएक्टिव कौन है, तो रिएक्टिव तो वही होगा जिसकी क्या बोलते हैं वैलेंसी, रिएक्टिव वही होगा जिसको इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, लेकिन नहीं जो जिसको जो जिसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है. तो अगर आप इस पर्टिकुलर एलिमेंट को देखते हो 18 है इसका, और अगर अरेंजमेंट करोगे तो कॉन्फिगरेशन क्या आएगा, 288. यानी आउटर मोस्ट शेल में इसका कितने इलेक्ट्रॉन है, 8 इलेक्ट्रॉन है, और इसका ऑक्टेट कंप्लीट यानी कि ये स्टेबल है. लेकिन अगर इसका अरेंजमेंट करूं तो कॉन्फ़िगरेशन क्या आएगा, 287. ओके, 287, दैट मींस आउटर मोस्ट शेल में जो ऑक्टेट है दैट इज नॉट कंप्लीट एंड दैट्स व्हाई दिस विल बी मोर रिएक्टिव. इज इट क्लियर? किसी को कोई इश्यू है? नो मैम, नो. इज इट क्लियर टू एवरीवन? यस मैम, यस. Next question number 8. One electron is present in the outermost shell of an atom of an element. What would be the nature and value of the charge on the ion? This will be answered by Hiteshi. No. Manvi, no. Just entered and left. Tejaswat. Tejaswat. Yes, ma'am. Yes, sir, tell me what is the answer of question number 8. Can you tell me? Ma'am, charge would be negative, I think. Yes, negative and?
नेगेटिव आप बोल रहे हो बेटा, नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज कब लगता है आपको पता है? मैम वैल्यू ऑफ चार्ज पूछ रहा है ना? हाँ, यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि चार्ज कैसा होगा, वो प्लस वन प्लस टू प्लस थ्री पॉजिटिव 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 होगा। मैं आपको तो फिर पॉजिटिव चार्ज आएगा। अगर इलेवेंस शेल में यानी कि जो आखिरी शेल है उसमें अगर आपके कितने इलेक्ट्रॉन है, चार से कम है, फोर से कम है, यानी कि वन टू थ्री होगा तो चार्ज हमेशा पॉजिटिव होगा। ओके, याद रखना इस बात को, एक की पॉइंट याद रखना कि इफ चार्ज हु इज दैट इफ वैलेंस शेल में आपका लेस देन फोर इलेक्ट्रॉन्स है, इफ वैलेंस शेल में यानी कि आउटर मोस्ट शेल में देयर इज लेस देन फोर इलेक्ट्रॉन दैट इज आइदर वन टू और थ्री, तो चार्ज हमेशा क्या हो जाएगा उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा। ठीक है, और वैलेंसी भी उसके किसके इक्वल रहेगी, वैलेंस इलेक्ट्रॉन के इक्वल रहेगी। तो जैसे अभी इस एलिमेंट की बात कर रहा है तो बोल रहा है उसके आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन है, इसकी वैलेंसी क्या हो जाएगी, इसका चार्ज क्या हो जाएगा, प्लस वन, इसका चार्ज है प्लस वन और वैलेंसी क्या हो जाएगी, वन। ओके, नेक्स्ट, तो इफ एन एटम ऑफ एन एलिमेंट एक्स सिक्स इलेक्ट्रॉन्स आर प्रेजेंट, ओके, और वो नोबल गैस कॉन्फिगरेशन अटेन करने के लिए उसने क्या किया, इलेक्ट्रॉन गेन करना शुरू किया, तो आप बताओ कि वो कितने इलेक्ट्रॉन गेन करेगा और चार्ज कितना होगा, व्हाट विल बी हाउ मच इलेक्ट्रॉन इट विल गेन एंड हाउ व्हाट विल बी द चार्ज। मृदुल मृदुल आर यू देयर मृदुल और नॉट? नो। गार्विक आई एम टॉकिंग टू यू, आर यू एबल टू लिसन और व्हाट आई एम टेलिंग और नॉट हियर चिल्ड्रन? यस मैम। सो व्हाई आई एम नॉट गेटिंग द रिप्लाई फ्रॉम ऑल, और यू डोंट वांट द रिवीजन, जस्ट टेल मी, आई विल स्टॉप द रिवीजन। मैंने आपको क्या बोला गलत? When you are, I'm talking to you, if you are telling wrong, no issues, just tell me the answer. आपको जो आता है वो बताओ ना मुझे answer. You are not telling, you are having your mouth shut here. How I will understand? Simply sitting, only two children are replying, two or three children are replying me. Yes, ma'am. बेटा आपको पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज कैसे फाइंड करना पता चला कि नहीं पता चला? मैम वही पूछा मैं आपसे, मैम हाँ वही चीज मैं बताई थी आपको। सुने, पॉजिटिव चार्ज कब लगेगा, जब वैलेंस इलेक्ट्रॉन में वन टू या थ्री इलेक्ट्रॉन होंगे। वैलेंस शेल में अगर वन टू या थ्री इलेक्ट्रॉन है तो वो एलिमेंट हमेशा इलेक्ट्रॉन लूज करता है, और लूज करने पे क्या चार्ज लगता है, पॉजिटिव चार्ज लगता है। तो अगर आपको कहीं क्वेश्चन में आया कि अगर एक एलिमेंट है और उसके पास वैलेंस शेल में वन टू या थ्री इलेक्ट्रॉन है और उसके ऊपर का चार्ज पूछ रहा है, तो आप बता देना कि उसके ऊपर क्या चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा। ठीक है, और अगर मोर देन फोर आता है, जैसे फाइव सिक्स सेवन एट अगर कुछ आता है, एट तो कुछ करेगा नहीं क्योंकि वो तो स्टेबल हो गया, फाइव सिक्स सेवन आते हैं तो इन लोग क्या करेंगे, गेन करेंगे और हमेशा इनके ऊपर चार्ज क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। ठीक है, इफ दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन इज आस्क, इसके ऊपर चार्ज क्या है, इसके ऊपर पॉजिटिव है कि नेगेटिव है, तो ध्यान देना कि व्हाट टाइप ऑफ एलिमेंट इट इज। इफ द एलिमेंट इज हैविंग वन टू और थ्री इलेक्ट्रॉन्स इन द वैलेंस शेल, देन इट विल कैरी पॉजिटिव चार्ज, एंड इफ इट इज हैविंग मोर देन फाइव, दैट इज मोर देन फोर, दैट इज फाइव सिक्स और सेवन, देन इट विल कैरी नेगेटिव चार्ज बिकॉज इट विल गेन इलेक्ट्रॉन्स फॉर स्टेबिलिटी। अरे दिस इज इट क्लियर नाउ मैम? मैम इट कैरीज फोर इलेक्ट्रॉन्स इन वैलेंस शेल, फोर में तो वो शेयरिंग करता है, कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है, वो आपके कोर्स में अभी है नहीं, टेंथ में है, क्योंकि जो जिसके पास चार इलेक्ट्रॉन होते हैं जैसे कार्बन हो गया, इन लोग क्या प्रीफर करते हैं, इन लोग ना लेना प्रीफर करते ना देना प्रीफर करते, इन लोग प्रीफर करते शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो उसको हम लोग एक बॉन्ड का नाम देते हैं कोवेलेंट बॉन्डिंग। ये आपको किसमें है, क्लास टेंथ में है, पढ़ना पड़ेगा। जो फोर्थ वाले हैं उन लोग याद रखना कि इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करके जुड़ते हैं,
उन लोग ना देते ना लेते ठीक है नेक्स्ट एनीबडी एल्स एनी डाउट और मैं बार बार बोल रही हूँ इफ यू टेल मी द आंसर्स व्हाट वेदर इट इज रॉन्ग और राइट रॉन्ग है तो मैं ही बताऊंगी व्हाई यू आर टेकिंग सो मच पेन टू आंसर मी द क्वेश्चंस काव्या यस मैम कैन यू टेल मी द नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा यस मैम ये वाला क्वेश्चन नंबर 9 बताओ आप मैम पॉजिटिव चार्ज मैंने अभी क्या बोला आपको आप लोगों को क्या बोला मैंने देखो इफ देयर इज अ वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो होते हैं आपके वैलेंस इलेक्ट्रॉन देखो वैलेंस इलेक्ट्रॉन ठीक है वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है आपका 1, 2 या 3 होगा ठीक है तो यहाँ पे इसके ऊपर इन लोग हमेशा क्या करते हैं इलेक्ट्रॉन को लूज करते हैं तो ये इसके ऊपर चार्ज क्या आता है पॉजिटिव आता है ठीक है और अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन आपका 5 है 6 है या फिर 7 है देन दे विल व्हाट गेन इलेक्ट्रॉन ये क्या करेंगे गेन इलेक्ट्रॉन करेंगे ओके और इसके ऊपर का चार्ज क्या होगा नेगेटिव चार्ज होगा इज इट क्लियर तो 5, 6 और 7 वाले हमेशा इलेक्ट्रॉन गेन करेंगे और उनके ऊपर आएगा नेगेटिव चार्ज और 1, 2, 3 वाले जो है जिनके पास या तो 1, 2 या 3 इलेक्ट्रॉन है वो हमेशा क्या करेंगे इलेक्ट्रॉन को लूज करेंगे समझ में और उनके ऊपर क्या होगा पॉजिटिव चार्ज ठीक है अब आप बोलोगे मैं कितना लूज कर रहा कितना पॉजिटिव है कितना नेगेटिव है ये पता लगाने के लिए आपको क्या करना है अगर 1, 2 और 3 है तो आपको कुछ नहीं करना अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन 1 है तो चार्ज हो जाएगा +1 और अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन 2 है तो चार्ज हो जाएगा +2 और अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन 3 है तो चार्ज हो जाएगा +3 और 5, 6, 7 हुआ तो आपको चार्ज पता लगाने के लिए क्या करना पड़ेगा 8 माइनस वैलेंस इलेक्ट्रॉन मॉर्निंग मैम गुड मॉर्निंग 8 माइनस वैलेंस इलेक्ट्रॉन तो यहाँ पे जैसे 5 है 8 माइनस 5 कितना होता है 3 तो यहाँ पे चार्ज हो जाएगा -3 और अगर 6 है तो 8 माइनस 6 कितना होगा -2 बचा तो चार्ज हो जाएगा -2 ओके और ये अगर 7 है तो 8 माइनस 7 कितना होगा 1 तो चार्ज हो जाएगा -1 इज इट क्लियर अंडरस्टूड समझ में आया ये yes. अब आप yes, मेरे को बता अब आप बता दो ओह माय गॉड अब आप मेरे को बताइए कि इस क्वेश्चन को देख के कि क्या होगा आंसर मैम -2 करेक्ट नाउ इट इज गुड गुड व्हाट व्हिच आइसोटोप ऑफ हाइड्रोजन इज प्रेजेंट इन हेवी वाटर हैवी वाटर पता है न्यूक्लियर रिएक्टर आप लोग फिजिक्स में पढ़े होंगे न्यूक्लियर रिएक्टर में हैवी वाटर वगैरह यूज होता है कोई बता सकता है व्हाट इज हैवी वाटर परी कैन यू टेल मी व्हाट इज हैवी वाटर मैम डोंट नो ओके नो इश्यूज तो आपका है वाटर जो हाइड्रोजन जो है उसमें 3 आइसोटोप्स होते हैं हाइड्रोजन के जो है 3 आइसोटोप्स होते हैं ओके हाइड्रोजन का 3 आइसोटोप होता है एच लेकिन इनको लिखाने का तरीका भी अलग अलग रहता है ओके एक आइसोटोप होता है जिसमें एटॉमिक नंबर 1 है और मास नंबर क्या है 1 है एक का एटॉमिक नंबर 1 है मास नंबर 2 है तीसरे का एटॉमिक नंबर 1 है और मास नंबर 3 है तो इसको हम जिसका मास नंबर 2 है इसको बोलते हैं ड्यूटेरियम हम बोलते हैं ड्यूटेरियम ओके और इसको बोलते हैं ट्रिटियम इसलिए इसको हम डी से भी रिप्रेजेंट करते हैं और इसको टी से रिप्रेजेंट करते हैं और इसको एच से यही है आपका एच डी एंड टी तो हैवी वाटर क्या है जब वाटर बनाने के लिए ड्यूटेरियम यूज होगा जब वाटर बनाने के लिए कौन सा आइसोटोप होगा यूज होगा हाइड्रोजन का ड्यूटेरियम यूज होगा तो फॉर्मूला बन जाएगा D2O और इसको हम क्या बोलते हैं हैवी वाटर बोलते हैं इज इट क्लियर हैवी वाटर का मतलब मास ज्यादा हो गया हाइड्रोजन का और कौन सा वाला आइसोटोप यूज होता है ये वाला
ड्यूटेरियम. ओके इज इट क्लियर. तो यहां पे ये है आपका so this is what your answer is. okay so ye are aapka answer deuterium done. chemical formula of metal sulfate is MSO4. what will be the formula of its chloride? isko kaun batayega? tanmay, can you tell? tanmay, can you tell me the answer? yes, of the question number 11. Yes, ma'am. Wait, Harit, I am coming to your doubt. Wait. Can you tell me? Okay, let's see here. Formula kya hai? MSO4 hai. The formula is MSO4. So aapko pata ye kaun sa hai? Sulfate hai, hai na? सल्फेट. अब आप सल्फेट का चार्ज क्या होता है वो आपको पता होना चाहिए. सल्फेट का चार्ज होता है -2. ओके यानी सल्फेट का चार्ज क्या है? -2. और जब भी हम फॉर्मूला बनाते हैं तो हम क्या करते हैं? क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं. ठीक है नहीं? अब देखो ये चार्जेस ऐसे ही बनाते ना, फॉर्मूला बनाते समय हम क्या करते हैं? दो एलिमेंट लेते हैं, उनके नीचे उनका चार्ज लिखते हैं. चार्ज लिखने के बाद उसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं. क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद देखते हैं कि रेशियो सिंप्लीफाई हो रहा है कि नहीं. अगर सिंप्लीफाई हो रहा है तो हमारा फॉर्मूला बन गया. तो आपको यही ट्रिकी क्वेश्चन दिया है कि ये फॉर्मूला दिया गया है. इस फॉर्मूला में सल्फेट है, सल्फेट का चार्ज तो 2 होता है, तो हमने यहाँ 2 लिख दिया. अब ऐसा क्या मल्टीप्लाई करोगे कि दोनों के बेस में 1 आ जाए? तो यानी कि यहाँ पे 2 मल्टीप्लाई हो रहा होगा. अगर मैं दोनों को मल्टीप्लाई करूँ तो क्या होगा? M2SO4 ट्वाइस होता है कि नहीं? अब 2 जो है वो सिंप्लीफाई होता है कि नहीं होता है? 2:2 सिंप्लीफाई होगा, यानी कि ये क्या है? MSO4 में फॉर्म में आ जाएगा. यानी कि मेटल का चार्ज कितना है आपका यहाँ पे? 2. मेटल का चार्ज क्या है? 2+. अब आपको बोल रहा है कि इसी का क्लोराइड बनाओ, इसी मेटल का आप क्लोराइड बनाओ. तो क्लोराइड का चार्ज क्या होता है? -1. तो चार्ज को यहाँ पे आप लिख दो 2 और 1, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दोगे तो क्या हो जाएगा? MCl2. तो आंसर इज MCl2. किसी को कोई प्रॉब्लम है इसमें? एनीबडी हैविंग एनी इशू? नो मैम. समझ में आ गया ना? मैम इन पर वापस बता दो ना. ओके फिर से बता रही हूँ. MSO4 आपका ये फॉर्मूला दिया गया है और आपसे बोल रहा है कि आप किसी मेटल का क्या बनाओ? क्लोराइड बनाओ. क्लोराइड का क्लोराइड बनाओ. तो पहले आपको मेटल का चार्ज पता होना चाहिए कि इस मेटल का चार्ज क्या है. तो उस चार्ज को पता लगाने के लिए हम क्या किए? फॉर्मूला प्रिपरेशन में वापस गए. सल्फेट का चार्ज क्या होता है? 2 होता है कि नहीं? अब मेटल का चार्ज, अब आपको पता है कि हम चार्ज जब फॉर्मूला बनाते हैं तो क्या करते हैं? क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं ना. यानी सल्फेट का चार्ज मल्टीप्लाई होगा मेटल में और मेटल का चार्ज मल्टीप्लाई होगा सल्फेट में. लेकिन जब आप फॉर्मूला देखोगे तो फॉर्मूला में दोनों के नीचे क्या लिखा है? 1 लिखा है कि नहीं? दोनों के नीचे क्या है? कुछ लिखा है कि यहाँ पे? नहीं लिखा है. यहाँ पे भी सल्फेट के नीचे तो कुछ नहीं है. MSO4 सल्फेट एक सिंगल है, यानी कि दोनों का नीचे यहाँ पे क्या है? 1, 1 है. तो ऐसा क्या मल्टीप्लाई करेंगे कि यहाँ पे भी 1 आ जाए, यहाँ पे भी 1 आ जाए? तो यहाँ पे मैं 2 मल्टीप्लाई करके देखती हूँ. तो 2 मल्टीप्लाई करूंगी तो क्या हो जाएगा? M2SO4 ट्वाइस. अब आप देखो ये रेशियो सिंप्लीफाई हो जाएगा ना, क्योंकि 2:2 क्या होता है? 1. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? फॉर्मूला क्या हो जाएगा? MSO4. यानी कि ये वेरीफाई हो गया कि मेटल का चार्ज क्या है? 2 है. तो मेटल का चार्ज हमको मिल गया 2+. तो हमने लिख दिया यहाँ पे मेटल का चार्ज 2+. ओके और क्लोराइड का क्या होता है? क्लोराइड का -1 होता है. अब इसको आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो. क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा? MCl2. ठीक है, समझ में आया? क्लियर है? यस मैम. यस
यस मैम एमसीएल हरित हाँ हरित आपको कोई डाउट है हरित मैम एसओ फोर का चार्ज कैसे टू हुआ सल्फेट आयन है ना बेटा आपको मैंने लिस्ट ऑफ आयन ये चैप्टर अगर आप पढ़ोगे तो सब बहुत इजी है नहीं पढ़ोगे तो इससे ज्यादा डिफिकल्ट कुछ नहीं मैंने आपको लिस्ट ऑफ आयन पढ़ने बोले थे याद है एनसीईआरटी से जब पढ़ा रही थी तो उसी में से याद कर तो कॉमन आयन आपको याद करने ही पड़ेंगे तब जैसे अभी मैं बार बार बोलूंगी फॉस्फेट है फॉस्फाइट है फॉर्मूला प्रिपरेशन एक अलग 3 मार्क्स 5 मार्क्स का क्वेश्चन बन जाएगा याद रखना ओके अदरवाइज यू आर गोइंग टू लूज द मार्क्स सल्फेट का यार ये चार्ज आपको याद रखना ही पड़ेगा ये आयन्स है ओके क्लियर है नेक्स्ट अब इसके बाद आपको याद है कि नहीं याद है कि मैं आपको जो पढ़ाई थी रुको मैं दिखा रही हूँ वेट वेट हाँ वेट आई विल जस्ट वर्क I am opening this another slide. Okay. Are you able to see the screen? Are you able to see the screen? No, ma'am. Oh, ma'am. Wait. Okay. अब दिख रहा है? Yes, ma'am. ये याद है ये वाला चैप्टर जब मैं पढ़ा रही थी तब आपको मैंने फॉर्मूला Yes, ma'am. Yes, ma'am. हाँ, ma'am. Yes, ma'am. ये आपको याद करना पड़ेगा देखो एनायन क्या है कैटायन क्या है कौन कैटायन बनाता है कौन एनायन बनाता है ये सब मैंने करवाया है ये देखो ये चार्ज है ना आपके ये वाला जो है लिस्ट है आपके एनसीईआरटी में है ये आपको याद करना पड़ेगा ओके तभी आप कर पाओगे फॉर्मूला प्रिपरेशन अदरवाइज यू कांट बी एबल टू कंप्लीट दिस ओके नेक्स्ट कमिंग बैक टू द नेक्स्ट क्वेश्चन दैट इट इज ओके अब यहाँ पे आपको ये एमएसओ फोर वाला क्वेश्चन समझ में आया अब आपका काम क्या है जो नेक्स्ट क्लास ये जो है ये स्लाइड एक काम करती हूँ मैं आपका पोर्टल में डाल देती हूँ ओके हेलो आर यू एबल टू लिसन टू मी Yes, ma'am. Yes, ma'am. ये एक स्लाइड जो है ये पीपीटी जो है वो मैं आपका पोर्टल में डाल दूंगी आपका काम है कि इस पीपीटी को एटलीस्ट इस पीपीटी में जितने क्वेश्चन है वो आप नेक्स्ट क्लास में पढ़ के आओगे दैट मीन्स ऑन फ्राइडे ओके मैम और इसमें सारे आंसर्स भी हैं आप चाहो तो इसको स्क्रॉल करके आप ऐसे करके हटा के देख सकते हो ठीक है क्लियर है सारे आंसर्स yes. हैं ठीक है yes, ma'am. ओके तो आप नेक्स्ट अब इसमें क्या है नेक्स्ट इट इज नेक्स्ट क्वेश्चन एन एलिमेंट ए हैज वैलेंसी +3 राइट व्हाइल अनदर एलिमेंट बी हैज वैलेंसी -2 राइट द फॉर्मूला व्हाट विल बी द फॉर्मूला प्रियांश प्रियांश यस मैम कैन यू टेल मी द आंसर ऑफ द क्वेश्चन नंबर 12 अभी मैंने फॉर्मूला प्रिपरेशन बताया है आपको कैसे करना है A2 B3 वेरी गुड B3 करेक्ट ओके A2 B3 नेक्स्ट परी टेल मी द आंसर ऑफ द क्वेश्चन नंबर 13 परी परी वेयर आर यू नो मौली मौली नो माय गुडनेस व्हाट टाइप ऑफ चिल्ड्रन आर दिस तेजस्वत तेजस्वत यस मैम तेजस्वत टेल मी द आंसर ऑफ द नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा मैम क्वेश्चन नंबर 13 ओके मैम डोंट नो अरे बेटा अभी फॉर्मूला प्रिपरेशन का मेथड समझ में आया ना आपको हाँ
ये देखो इसमें से ऑक्साइड का फॉर्मूला क्या है, देखो ऑक्साइड का फॉर्मूला क्या है, यहाँ पे देखो ऑक्साइड का फॉर्मूला क्या है, सिंबल क्या है, क्या है, O2 O2 माइनस, क्या चार्ज है इसके ऊपर, 2 माइनस है, और आपको आपके मेटल के ऊपर क्या चार्ज था, मेटल के ऊपर, मेटल के ऊपर क्या चार्ज था आपका, ये देखो ऑक्साइड के ऊपर का चार्ज आपको पता चल गया, मेटल के ऊपर का चार्ज 3 है, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो क्या होगा, तो क्या होगा फॉर्मूला, MTCl3. Yes, what will be the formula? What will be the formula? Tell me. M2Cl3. X2O3. X2O3, correct. Okay, good. X2O3. समझ में आ गया ना आप कैसे करना है? Next. अब यहाँ पे लिखा है कि the chlorine and these two isotopes of chlorine have different valency. Justify your answer. Why they are having different valencies? Will they have different valency or not? यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि ये दोनों जो है क्लोरीन के, ये क्लोरीन दो फॉर्म में लिखा है, ये दोनों में वैलेंसी जो रहेगी वो डिफरेंट रहेगी कि नहीं रहेगी, और क्यों? Can anybody tell? Can anybody tell? Yes. क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं दोनों का, दोनों क्लोरीन है यानी एक ही एटम, एक ही एलिमेंट का एटम है, इज इन दैट, दोनों क्लोरीन ही है, मतलब दोनों एक ही एलिमेंट को बिलोंग कर रहे हैं, लेकिन दोनों का मास अलग है, यानी कि ये क्या है, दे आर आइसोटोप, इज इन दैट, दे आर व्हाट, आइसोटोप्स, और आइसोटोप्स तो अब एक ही एलिमेंट के एटम है तो क्या वैलेंसी अलग होगी, क्या नहीं होगी ना, है कि नहीं, अब एक ही एलिमेंट के एटम होंगे तो उनकी वैलेंसी अलग अलग तो नहीं होगी, जिंदा क्लियर है, नो दे आर आइसोटोप्स ऑफ एन एलिमेंट सो देयर वैलेंसीज विल नॉट बी डिफरेंट, ओके, इज इट क्लियर, समझ में आया ये क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम है? नो मैम, क्लियर है ना, नेक्स्ट, एटॉमिक नंबर ऑफ कैल्शियम एंड आर्गन आर 20 एंड 18 बट द, यस, हु इज दैट, यस टेल मी, क्या हो गया, एनीबडी हैविंग एनी इशू, ओके, आइसोबार्स, हाँ हाँ बोलो बोलो, यस आंसर, कौन बोला ये आंसर, हरित, गुड हरित, दे आर आइसोबार, अब अलग अलग एटम के एलिमेंट, अलग अलग एलिमेंट एटम है जिनका मास नंबर अगर सेम है तो उनको बोला जाता है आइसोबार, अगर एक ही एलिमेंट के एटम है और उनका मास नंबर अलग है तो आइसोटोप बोलेंगे, डिफरेंस याद रखना, एक ही एलिमेंट के एटम होंगे और मास नंबर अलग होगा तो दैट विल बी कॉल्ड एज आइसोटोप, बट इफ डिफरेंट एलिमेंट्स के एटम है पर मास नंबर सेम है देन दे विल बी कॉल्ड एज आइसोबार, ओके, नेक्स्ट, राइट द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ऑफ एनी प्लस, देखो सोडियम का आपको एटॉमिक नंबर बताया क्या है 11, आपको लिखना है कॉन्फिगरेशन किसके लिए Na प्लस का, कोई बता सकता है, ये थोड़ा सा डिफरेंट होगा, एनीबडी, दिस इज द लास्ट क्वेश्चन देन आई विल स्टॉप, एनीबडी कैन टेल मी, मैम प्लीज कैन यू रिपीट द क्वेश्चन, देखो बेटा एटॉमिक नंबर क्या 11 है लेकिन यहाँ पे सिंबल क्या दिया है Na प्लस, प्लस का मतलब क्या हो रहा है, प्लस का मतलब क्या है, आपको इलेक्ट्रॉन कम करने की ज्यादा करने है? कम कुछ करना है, कितना कम करोगे, वन वन, यानी कि आपको कितने इलेक्ट्रॉन की फिलिंग करनी है, 10 इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग, 10 10 इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग करोगे तो अरेंजमेंट क्या होगा, के में 2 पहले शेल में 2 और नेक्स्ट शेल में क्या आएगा, 8 करेक्ट, गुड डन, क्लियर है, इस तरीके से आपका ये बन जाएगा मींस कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है, तो मैं आपका नेक्स्ट क्लास के लिए यही एक काम है कि आपको ये जो स्लाइड है मैं डाल दूंगी पीडीएफ फॉर्म में, नहीं तो किसी भी फॉर्म में मैं डाल दूंगी आपको ये